दोस्तों, सर्दियां आते ही सबसे पहला असर सेहत पर पड़ता है। बदलते मौसम में सबसे पहले नाक और गला बंद होने का खतरा रहता है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है उन लोगों को जुकाम और ठंड अक्सर घेर लेती है। ऐसे में कुछ छोटे और सामान्य कारगर तरीकों को अपनाकर आप सेहत की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला उपाय है हाइड्रेट रहें। बंद नाक और गले में हो रही खराश और परेशानी से बचने के लिए ज़रूरी है कि आप गर्म लिक्विड का सेवन करते रहें। पानी भी हल्का गुनगुना लें। अदरक की चाय, ब्लैक टी, ग्रीन टी और काला जैसी चीज़ों का सेवन आपको पोल्यूशन और बदलते मौसम के प्रभाव से बचाएगा। विक्स लगाएं। विक्स के जरिए नाक खोलना सबसे आसान तरीका है। गले पर लगाने से भी यह काफ़ी हद तक राहत देता है। आप बंद नाक और गले की दिक्कत के लिए गर्म पानी में विक्स डालकर उसकी भाप भी ले सकते हैं। खास तौर पर बात यह है कि सफ़र के दौरान इस तरह की दिक्कत से बचने के लिए भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लहसुन का सेवन करें। सर्दी से बचने के लिए लहसुन का इस्तेमाल खाने में ज़रूर करें। हो सके तो दिन में एक बार लहसुन की एक कली को कच्चा चिबाकर खाएं। अगर ऐसा ना कर पाएँ तो दाल सब्जी में लहसुन का उपयोग ज़रूर करें। लहसुन की चटनी भी शरीर को गर्म रखने और नाक गले से जुड़ी दिक्कतों से बचाती है। अदरक और हल्दी का दूध। दोस्तों, जुकाम होने पर दूध पीने के लिए मना किया जाता है क्योंकि ऐसी स्थिति में दूध कफ बढ़ाने का काम कर सकता है। लेकिन अदरक डालकर पकाया गया दूध हल्दी मिक्स करके पीने से जुकाम और गले की समस्या में तुरंत राहत देता है। आप सुबह और शाम के वक्त इसका सेवन कर सकते हैं। काली मिर्च और शहद। सर्दी और पोल्यूशन के कारण बंद होने वाली नाक और गले की समस्या से काली मिर्च और शहद का मिश्रण भी आपको बचा सकता है। एक बड़ा चम्मच शहद में 2 से 3 चुटकी पिसी हुई काली मिर्च मिलाएं और रात को सोने से पहले इसका सेवन करें। ध्यान रखें कि इसे धीरे धीरे चाटने पर ज़्यादा लाभ होगा, बजाय इसके कि आप एक बार में खा लें। अगर दिक्कत अधिक है तो दिन में 2 बार तक इसका सेवन कर सकते हैं। ब्लैक टी और शहद। आप ब्लैक टी में अदरक उबालकर और शहद मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। यह तरीका सर्दी में आपके बढ़ते वजन को उसको कंट्रोल करने का काम भी करेगा और पोल्यूशन के असर और गले की दिक्कत से तो बचाएगा ही। प्याज का कमाल। आपको शायद जानकर हैरानी होगी, लेकिन प्याज भी बंद नाक से छुटकारा दिलाने में कारगर है। बस आपको इतना करना है कि प्याज को छीलकर करीब 5 मिनट के लिए सूंघें। इससे आपको सांस लेने में आसानी होगी। तुलसी के औषधीय गुणों से हर कोई वाकिफ है। यह एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कई तरह की समस्याओं से आसानी से राहत दिलाती है। जुकाम या बंद नाक होने पर भी तुलसी का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके लिए आप बस ताज़ा तुलसी के पत्तों को नाश्ते से पहले और रात को भोजन के बाद चबाएं। आप चाहें तो चाय में भी तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल करें। इससे भी आपको काफ़ी लाभ होगा। तो दोस्तों, ये थे वो छोटे छोटे से घरेलू उपाय जो आपको सर्दी और जुकाम की समस्या से राहत दिलाएंगे, आपके गले की खराश को दूर करेंगे। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहे रेमेडी अपडेट्स के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।